हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज काफ़ी दिनों के बाद वापस मैं हाजिर हो गया हूँ और वीडियो ना बनाने का एक ही रीज़न था कि गाड़ी ख़राब थी क्या, मतलब ख़राब नहीं थी लेकिन खुद ही गाड़ी खुलवा ली थी क्योंकि गाड़ी में काफ़ी सारे मसले आ रहे थे। उसकी हवा जो कि एकदम से वापस निकल जाती थी, हवा प्रेशर नहीं बनाती थी। काफ़ी सारे मसलों में लगा रहा हूँ। वो 3-4 दिन जो है ना मैकेनिक इसका काम ही करता रहा है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी एकदम से टिप टॉप हो गई है और अभी सुबह के तकरीबन 6:30 हो रहे हैं। आज आँख खुल गई है, जल्दी आज पड़ी है और गाड़ी स्टार्ट कर ली है। और आज हमने जाना भी है, थोड़ा दूर जाना है, तो निकलते हैं यहाँ से, गाड़ी लोड करते हैं और फिर आपसे मिलते हैं। अभी ये डीजल डलवाया है, डीजल डलवा के निकल रहे हैं। गाड़ी का शीशा बहुत ही ज़्यादा गंदा हुआ है। चलें देखते हैं, गाड़ी लोड करके उसके बाद शीशा साफ़ करते हैं क्योंकि आज जाना है हमने काफ़ी दूर और 200-300 किलोमीटर का रास्ता है, इसलिए शीशा साफ़ करना ज़रूरी है। लोकल में चल जाता है। यार अभी गाड़ी जो कि खाली कर दी है और थोड़ा सा एक पाइप लीक हो गया था गाड़ी का। ये कपड़े भी चेक करें, गंदे हो गए। तो वो पाइप को फिर काट के फिर से उसे जॉइंट किया है। अभी चलते हैं आगे, करते हैं नाश्ता और मिलते हैं आपसे उधर। ये चेक करें जी, क्या बात है भाई, पुराने ज़माने की याद ताज़ा हो रही है यार। ये अभी आ गए, ये गाड़ियाँ पार्क की हैं, काफ़ी सारी और भी गाड़ियाँ इधर खड़ी हैं पार्किंग में। तो अभी चलते हैं होटल पे, यहाँ करते हैं नाश्ता और फिर उसके बाद मिलते हैं आपसे। ये अभी आ गए होटल पे, यही मिला है और भी बोला इन्हें, देखते हैं क्या नाश्ता देते। पानी देना यार। और उसके बाद नाश्ता करके फिर मिलते हैं आपसे। ये अभी पराठा आ गया, साथ में ये चने और अभी चाय दे रहे हैं और इसके बाद नाश्ता करके तो फिर मिलते हैं। अच्छा जी, ये नाश्ता करके तो वापस आ गए। एक गाड़ी सफ़ेद है ये पीछे और एक ये
और अभी इस रोड पे हमने जाना है हाइल की तरफ। अभी हम रुके हुए हैं, इस जगह का नाम है नासरिया, और जहाँ पे गाड़ी हमने खाली की उस जगह का नाम है बग्गा। अभी चलते फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी मंजिल की जानिब, और जाके रेस्ट करते हैं रूम में। अच्छा यार, काफ़ी गर्मी है क्योंकि अभी सर्दियाँ स्टार्ट हो गई। सुबह शाम जो सर्दी होती है लेकिन दिन को गर्मी होती है। तो अभी गाड़ी में आके बैठा हूँ तो सुकून मिल गया। एसी चल रहा था तो गाड़ी ठंडी थी। अभी निकलना है यहाँ से। ये देखें, हवा भी उतर गई है। गाड़ी सेट कराई थी लेकिन फिर से हवा होनी चाहिए 10 पॉइंट पे, लेकिन ये 8 से नीचे आ रही है। तो इस वजह से ये लाइट ऑन हो गई है स्टॉप की। इसका मतलब ये है कि हवा भरो और उसके बाद जाओ। अभी ये दूसरी गाड़ी है, ये निकल पड़ी है और हम भी हवा बनाते हैं और निकलते हैं। Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could खराब हो गई। इधर देखते क्या मसला है इसके साथ। लो जी, फाइनली पहुंच आए वापस अपने ठिकाने पे, और आज का व्लॉग करते हैं इधर ही ख़त्म, और मिलते हैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।